दोस्तों ध्यान से देखिए, एक मुर्गी अपने बच्चों के साथ थी, तभी अचानक एक मुर्गी चील और उड़कर आई। मुर्गी चील की तुरंत उसके लड़ाई हो साथ रही है, लड़ाई करने देखते के हैं लिए कौन दौड़ पड़ी, जीतता है। जबकि उसके बच्चे जल्दी से एक तरफ छुप गए। अपने बच्चों की रक्षा के लिए मुर्गी ने अपनी जान की परवाह किए बिना आगे बढ़कर चील से पूरी बहादुरी से लड़ने लगी। चील शायद मुर्गी की बहादुरी से डर गई थी। मुर्गी लगातार चील को चोंच मारती रही और वह मुर्गी को रोक नहीं पा रही थी। हालांकि मुर्गी की लड़ाई की ताकत चील से बहुत कम होती है, लेकिन उसने अपने बच्चों के लिए ऐसा किया। वाकई माँ का प्यार जैसे उसे एक जादुई शक्ति दे गया। उसने एक ही बार में चील को जमीन पर गिरा दिया। यह दृश्य वास्तव में बहुत चौंकाने वाला था। सच में माँ की ममता और सच्चा प्यार दुनिया में सबसे अलग है।